ये जरूरी जानकारी अपने घर वालों तक जरूर पहुंचाइए। खांसी और जुकाम से राहत पाने का आसान घरेलू नुस्खा, नींबू को हल्का सा भूनकर उसका रस निकाल लीजिए, उसमें जरा सा सेंधा नमक डालकर पी लीजिए। गर्म नींबू पानी गले में जमा बलगम को ढीला करता है, जिससे उसे बाहर निकालना आसान हो जाता है और गले की खराश में भी आराम मिलता है। इस जानकारी को अपने परिवार और दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए। आज नहीं तो कल यह काम आ सकता है। इसी तरह के हेल्थ वीडियो पाने के लिए हेल्थ एंड अवेयरनेस को फॉलो करें।